إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام آدم علیہ السلام کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوا ہوں آج کی اس نشست میں آپ سب کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نشست کا موضوع ہے خواتین کی خوبیاں کہ پچھلی کئی نشستوں سے ہمارا یہ موضوع چلا آ رہا ہے جس میں ہم خواتین کی مختلف خوبیوں کو بیان کرتے آ رہے ہیں اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلاف کی عورتوں میں کیا کیا خوبیاں تھیں کس انداز میں انہوں نے اپنے اندر وہ بہترین اوصاف اپنائے تھے کہ دنیا والوں کے لیے وہ مثال بن گئے میں خواتین کی کچھ بہترین اوصاف ان کی خوبیاں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں لیکن اس خوبصورت گفتگو کے لیے ہمیں آپ کی دلچسپی اور آپ کے جذبے کی ضرورت ہے ایک خوبی کا تذکرہ مومنہ خاتون کی ایک بہتر وصف کا تذکرہ آپ سے کرنے جا رہا ہوں کہ ایک مومنہ خاتون جو ہوتی ہے اس کی ایک بہترین صفت یہ بھی ہے کہ وہ صبردار ہوتی ہے پریشانیوں پر صبر کرتی ہے مصیبتوں پر صبر کرتی ہے بیماریوں میں صبر کرتی ہے الغرض اپنے شوہر کے راحت و آرام کا خیال رکھتے ہوئے اپنے بچوں کے راحت و آرام کا خیال رکھتے ہوئے وہ ہر قسم کی چیزیں ہر قسم کی مشکلیں برداشت کرتی ہوئی نظر آتی ہے کیونکہ وہ مومنہ ہے اور یہ بہت اچھی خوبی ہے کسی خاتون کے اندر آئیے ہم آپ کے سامنے ایک ایسی ہی خاتون کا ذکر کرتے ہیں جس میں یہ خوبی تھی یہ خاتون انصاری خاندان کی ہیں یہ واقعہ مجموع الزوائد جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 307 پر موجود ہے ایک انصاری خاتون اپنے گھر میں تھیں بڑی خوبصورت حسین و جمیل اتفاق سے ان کے گھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک رشتے کے لیے پیغام آیا ہوا یوں کہ اسی مدینے کے اندر جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آباد تھے انصار المہاجرین کا طبقہ آباد تھا ایک انصاری صحابی آپ کے پاس آتے تھے حضرت جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابی نہ تو مالدار تھے نہ کوئی رتبہ اور مقام والے تھے نہ کوئی بڑا خاندان اور قبیلہ ان کا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے اور آپ کی صحبت سے فیضیاب ہوا کرتے تھے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ گھر پہ کچھ نہیں ہے بھوکے ہیں بھوک کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے آپ سے باتیں کرتے آپ کی صحبت سے فیضیاب ہوتے اور اگر کچھ کھانے کا انتظام ہوتا تو آپ کے پاس ہی بیٹھ کر کھا لیا کرتے تھے اصحاب صفہ کی طرح یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تعلیم حاصل کیا کرتے تھے ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جلیبیب آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا الا تتزوج یا جلیبیب جلیبیب بتاؤ کیا شادی نہیں کرو گے حضرت جلیبیب کہنے لگے اللہ کے رسول نہ مال نہ جائیداد نہ کنبہ نہ قبیلہ نہ رتبہ نہ مقام نہ کرسی نہ منصب میرا رنگ بھی کوئی اچھا نہیں سانولا ہوں
काले रंग का हो, शक्ल सूरत भी कोई बड़ी अच्छी नहीं है, आखिर कौन अपनी बेटी का रिश्ता मुझसे करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर पूछते हैं, अला ततज़व्वुजा जुलैबीब, जुलैबीब शादी नहीं करोगे? जुलैबीब फिर वही जवाब देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी बार भी यही सवाल करते हैं, तो जुलैबीब तुम शादी नहीं करोगे? जुलैबीब फिर वही कहते हैं, अल्लाह के रसूल मैं क्या कहूँ, मुझे शर्म आती है, आखिर कौन तैयार होगा मुझे अपनी बेटी देने के लिए, ना मेरे पास माल है, जायदाद है, प्रॉपर्टी है, ना ही मैं कोई रंग रूप वाला हूँ, रंग भी मेरा काला और सांवला है, कोई जाहो मनसब भी नहीं, कोई बड़ा कुंभा कबीला भी नहीं, अल्लाह के रसूल कौन देगा अपनी लड़की मुझे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जुलैबीब इधब लदा कल बैती मिनल अंसार वक़ुल लहुम रसूलुल्लाह युबल्लिगुकुम अस्सलाम व यकूल ज़व्विजूनी इब्नतकुम। हज़रत जुलैबीब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ, वो फ़लाँ घर और फ़लाँ कबीला है, तो उस कबीले के फ़लाँ घर में जाओ जो अंसारी हैं, और उनसे कहो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों को सलाम पेश कर रहे हैं, और ये भी कहो कि अल्लाह के रसूल ने ये पैगाम भी आप तक भेजा है कि आप अपनी लड़की की शादी मुझसे कर दो। ज़व्विजूनी इब्नतकुम। हज़रत जुलैबीब गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था, क्यों ना जाते, अल्लाह के रसूल के फरमाबरदार हैं, चले गए। अंसारी के उस घर पे उन्होंने दस्तक दी, दरवाज़ा खुला, सलाम किया उन्होंने, घर वाले कहने लगे कौन हो? जुलैबीब हूँ। क्या बात है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप लोगों को सलाम भेजा है। बहुत खुश हो गए, अल्लाह के रसूल का सलाम आया है हमारे घर, बहुत खुश हुए। लेकिन जुलैबीब ने आगे कहा, और ये भी सुन लो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और पैगाम आप लोगों तक पहुंचाया है। क्या है? ज़व्विजूनी इब्नतकुम, आप अपने बेटी की शादी मुझसे कर दो, ये रसूलुल्लाह ने कहा है। अब क्या था, घर वाले कहने लगे कि जुलैबीब हम आपको नहीं जानते, आप कौन हो? लड़की के बाप ने कहा, रुको मैं ज़रा लड़की की माँ से मशवरा कर लूँ, घर में मशवरा करके बताता हूँ। बाप घर में गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लड़की की माँ को सुनाया, यानी अपनी बीवी को। क्या कहती हो? जुलैबीब कह रहे हैं कि नबी ने कहा है अपनी बेटी उन्हें दे दो। माँ कहने लगी, ना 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 ना, हम नहीं दे सकते, ये जुलैबीब न माल, न जायदाद, न प्रॉपर्टी, न मनसब, न कुंभा, न कबीला, न शक्ल, न सूरत, आखिर इस काले कलूटे को हम अपनी बेटी देंगे? नहीं नहीं, हम नहीं देंगे। ये बात उनकी बेटी अपने घर में बैठकर सुन रही थी। जब बाप दरवाजे की तरफ बढ़े कि जुलैबीब को जवाब दे दें कि नहीं, हम अपना रिश्ता, अपनी बेटी का हाथ तुम्हें नहीं देंगे, नहीं करेंगे ये शादी, इतने में उनकी बेटी बोल पड़ी, कुरान की आयत उन्होंने अपनी माँ और अपने बाप को सुनाया और कहा कि अम्मी जान, ये रिश्ता अल्लाह के रसूल की तरफ से आया है ना, ये रिश्ता पैगंबर इस्लाम की तरफ से आया है ना। जुलैबीब ने खुद से तो ये पेशकश नहीं की, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आप ठुकरा दोगे, इनकार कर दोगे, उनको जवाब दे दोगे? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इदफाउनी इला रसूलिल्लाह इन्नहु लन युदय्यअनी, अबू जान मुझे अल्लाह के रसूल के हवाले कर दो, वो मुझे कभी भी ज़ाय नहीं करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में कहा है, वो बेटी अपने माँ बाप को कुरान की आयत सुनाती है कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, मा काना लि मुमिनि वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अम्रन अन यकूना लहुमुल खियरतु मिन अम्रिहिम। मेरे प्यारे वालिदैन, आप सुनिए, अल्लाह ने कहा कि किसी मोमिन मर्द या किसी मोमिना औरत के लिए जायज़ नहीं है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बात का फ़ैसला कर दें तो वो उसमें चूँ चरा करें, उसमें उनका इख्तियार हो। नहीं, अल्लाह के रसूल का फ़ैसला जब आ जाए तो किसी मोमिन मर्द या औरत के लिए जायज़ ही नहीं है कि उसमें उसको इख्तियार हो, ऑप्शन हो। इसलिए आप मुझे अल्लाह के रसूल के हवाले कर दो, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम भेजा है और ये कहा है कि आप अपनी बेटी की शादी मुझसे कर दो। जब ये नसीहत, ये बातें अपनी बेटी की उन्होंने सुना, उनके समझ में बात आ गई, बेटी के बाप निकले, जुलैबीब के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। जुलैबीब जो अपना रिश्ता लेकर के अंसारी खातून के घर गए थे, जब अंसारी खातून के माँ बाप राज़ी नहीं हुए तो ख़ुद उनकी बेटी ने उनको समझाया कि रसूलुल्लाह का पैगाम है,
उनकी तरफ से ये हुक्म आया है, इसको वापस मत लौटाओ, मुझे रसूलुल्लाह के हवाले कर दो, वो मुझे ज़ाय नहीं करेंगे, क्योंकि ये उनका हुक्म है। और क़ुरान का ये कहना है कि किसी मोमिन को इख्तियार है ही नहीं जब अल्लाह या उसके रसूल कोई फ़ैसला कर दें। इस खातून के वालिद जुलैबीब के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और रज़ामंदी का इजहार किया। उन्हें बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो जलेबीब का रिश्ता भेजा है ये हमें कबूल है, हम अपनी बेटी का रिश्ता इनसे कर देंगे। हुआ यही कि उस अंसारी ख़ानदान के लोगों ने, उस बेटी के माँ बाप ने, जो बेटी बहुत खूबसूरत थी, उसके होने वाले शौहर जलेबीब काले रंग के थे, सांवले रंग के थे, शक्ल सूरत नहीं थी वो इनके पास जैसी बेटी के पास थी, लेकिन इसके बावजूद मोमिना खातून है जिसकी खूबी ये है कि वो सब्र किया करती है, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों पर क़ुरबान वो अपने आप को निछावर कर देती है। यही मामला इस खातून के साथ हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी कि माँ बाप राज़ी नहीं थे बेटी के, लेकिन बेटी ने उनको कन्विंस किया, बेटी ने उनको समझाया और इस आयत का हवाला दिया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और आपने उस बेटी को दुआ दी और कहा, अल्लाहुम्म सुब्बल खैर अलैहा सब्बन वला तजअल आयशा कद्दन, अल्लाह इस पर भलाइयों की बारिश फरमा दे, अल्लाह इनकी ज़िंदगी को तंग ना बना, कुशादा कर दे। बयान किया है रावियों ने कि यही जुलैबीब अपनी अंसारी बीवी के साथ खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजारने लगे और अल्लाह ने अच्छा माल और अच्छी जायदाद अता फरमा दी उनको, और तारीख़ लिखने वालों ने लिखा, कानत मिन अक्सरिल अंसारी नफ़क़तन व मालन, यही अंसारी ख़ानदान की बेटी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अपने आप को क़ुरबान करते हुए जुलैबीब जैसे एक काले एक सांवले रंग के इंसान से शादी कर ली उन्होंने, सिर्फ इस बिना पर कि रसूलुल्लाह का हुक्म है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ उनको लगी और वो मदीने में खुशहाल जोड़ा बनकर ज़िंदगी गुजारने लगे, माल और जायदाद में अंसारी ख़ानदान में काफ़ी आगे निकल गए। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ उनको मिली। इससे अंदाज़ा होता है कि ख़वातीन, उनके जो बेहतरीन औसाफ होते हैं उनमें एक वस्फ ये भी है कि वो सब्रदार होती हैं, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों की फरमा बरदार होती हैं। एक वाक़ा आइए मैं आपको और सुनाता हूँ, किस कदर ख़वातीन सब्र का मुजाहरा करके अपनी खूबियों में निखार लाती हैं। ये वाक़ा जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, एक ऐसी खातून का है जिनको मिर्गी का दौरा आता था, फिट की बीमारी थी। इस वाक़े को इमाम बुखारी ने सही बुखारी 5652 नंबर की हदीस में ज़िक्र किया है। वाक़ा ये है कि एक बार हज़रत आता बिन अबी रबाह हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ एक जगह पर खड़े थे, किनारे से रास्ता था। इतने में उधर से एक काले रंग की एक खातून गुजरी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने साथी अता बिन अबी रबाह से कहा, अता तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या मैं तुम्हें एक जन्नती खातून न दिखा दूँ? इब्ने अब्बास को कौन सी खातून है, ज़रूर दिखाएं। तो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान फरमाया कि ये काली खातून जो अभी गुजरी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हयात थे तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, इनको मिर्गी का दौरा पड़ता था, इनको फिट आती थी। एक बार ये अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई और कहने लगी, अल्लाह के रसूल, मुझे मिर्गी आती है, दौरा पड़ता है, मैं परेशान हो जाती हूँ, मेरा सतर खुल जाता है, आप दुआ फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला मेरे इस मिर्गी के दौरे को ख़त्म कर दे, मुझे अच्छा कर दे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कहा, इनशीति सबरती वलकिल जन्ना व इनशीति दाउतुल्लाह अन युआफीक, कि अगर खातून अगर तुम चाहो तो सब्र कर लो और तुम्हें जन्नत मिलेगी, और अगर चाहो तो मैं दुआ कर दूं अल्लाह ताला तुम्हें आफियत दे देगा, तुम इन दोनों में से क्या पसंद करती हो? खातून ने थोड़ी देर गौर किया और उसके बाद जवाब दिया कि आखिर हम इस दुनिया में तो अल्लाह की इबादत करके जन्नत पाने ही के लिए आए हैं, तो क्यों ना मैं सब्र कर लूँ और जन्नत हासिल कर लूँ। चुनांचे उस खातून ने कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरा फ़ैसला यही है कि मैं सब्र करूँगी, मुझे जन्नत चाहिए, लेकिन एक दरख्वास्त आपसे ये है, वो ये कि जब मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है तो मैं बेसतर हो जाती हूँ, खुल जाती हूँ मैं, मुझे होश नहीं रहता है,
बेसतरी हो जाती है। अल्लाह के रसूल, आप ये दुआ कर दीजिए कि जब मुझे ये दौरा पड़े तो मैं बेसतर ना हूँ, मेरा लिबास मेरे जिस्म पर रहे, मैं नंगी ना हो जाऊँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमा दी। हज़रत इब्न अब्बास ने कहा, आता ये वही खातून है जो आज बूढ़ी हो रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सब्र करने पर जन्नत की बशारत दी। इस खातून ने सब्र करने को अपना लिया और ये जन्नती बन गई। यही वो जन्नती खातून है जो भी हमारे सामने से गुजरी। औरतों के बेहतरीन औसाफ क्या क्या हैं, इसका तस्करा चल रहा है। और अभी मैंने आपको बताया कि एक बेहतरीन वस्फ, एक खूबी किसी खातून में ये भी होती है कि वो सब्र करने वाली होती है। अभी आपने उस काली खातून का वाक़या सुना जिनको मिर्गी का दौरा पड़ता था। आपने उम्मे हारिस का नाम सुना होगा, ये भी एक सब्रदार खातून है, मदीने में रहती हैं। उनके पास एक अकलौता बेटा है जिसका नाम हारिस, इसीलिए इनको उम्मे हारिस कहा जाता है। ये मदीने में रह बस रही हैं, अकलौते बेटे के साथ ज़िंदगी गुजार रही हैं। वही इनकी आँखों का तारा, वही इनके लिए बुढ़ापे का सहारा है। लेकिन एक वक्त आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे बद्र के लिए ऐलान करवाते हैं कि जो नौजवान हैं वो इस ग़ज़वा में शरीक हो जाएं। ये आवाज़ हारिस के कानों में भी पड़ती है। हारिस अपनी अम्मी से कहते हैं, अम्मी मुझे भी इस ग़ज़वे में जाने दो, मुझे भी इस महाज पर जाने दो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनादी ने आवाज़ लगाई है कि बद्र में जाना है। माँ समझाती हैं, बेटे मैं बूढ़ी हूँ, तुम मेरे बुढ़ापे का सहारा हो, तुम अकलौते हो, आखिर तुम्हारे बगैर मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूँगी। लेकिन बेटा है, माँ को कन्विंस कर रहा है, अम्मी जान बड़ा मर्तबा है, ग़ज़वे में शरीक होना बहादुरों का काम है, आखिर क्या आपको आपके बेटे की बहादुरी नहीं चाहिए। माँ कन्विंस हो जाती है, माँ उनको इजाज़त दे देती है, अपने बेटे को अपने हाथ से कपड़े पहनाती है और उनका असलहा उनके ऊपर लटका देती है और ये कहते हुए रवाना करती है, ए बेटे जाओ जाओ, खैर वाफियत से तुम जाओ, तुम्हारी अगर यही तमन्ना है, लेकिन मुझे तुम्हारे आने का इंतज़ार रहेगा, जब तक आओगे नहीं मुझे चैन और सुकून नहीं आएगा। हारिस जाते हैं, बद्र के मकाम पर पहुँचते हैं। मक्का की तरफ से आने वाले कुफार सफाराई करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुसलमान भी उनके बिलमुकाबिल सफ आरा हो जाते हैं। और बस जंग होने से पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी के मशवरे पर अपने कुछ सहाबा को हुक्म ये देते हैं कि सहाबा देखो, यहाँ बद्र में एक कुआं है, इस कुएँ के पास तुम्हारा कब्ज़ा होना चाहिए, ऐसा ना हो कि कोई दुश्मन आकर इस कुएँ में जहर डाल दे, या ऐसा ना हो कि उनकी फ़ौज इस कुएँ पर कब्ज़ा कर ले और हमारे लिए पीने का पानी दुश्वार हो जाए। इसलिए एक सहाबी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ बिठा दिया और कहा, तुम इसकी हिफाजत के लिए यहाँ मुकर्रर हो, इसलिए तुम इसको देखना, कोई दुश्मन यहाँ ना आए, अगर आता है तो उसका मुकाबला करना। अभी लड़ाई शुरू होनी थी कि हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को प्यास लगी और अपनी प्यास बुझाने के लिए ये उस कुएँ की तरफ गए। कुएँ की तरफ आता हुआ देखकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबी जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर किया था कि देखो इसकी हिफाजत करना, कुएँ के पास कोई दुश्मन ना आए, उन्होंने हजरत हारिस पर हमला कर दिया। पहचाना नहीं कि हमारे अपने फौजी हैं, हमारे अपने साथी हैं, नबी के सहाबा में से हैं, ये समझकर कि ये दुश्मनों की पार्टी में से आए हैं, उनके ग्रुप में से हैं, उस सहाबी ने इनके ऊपर तीरंदाजी की, तीर जाकर इन्हें हल्क में लगा और थोड़ी देर के बाद इनकी रूह परवाज हो गई। उसके बाद मैदान बद्र में लड़ाई हुई, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से मुसलमानों को फतह हुई। फतह मिलते ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने वालों को ख़बर भिजवा दी, कुछ घुड़सवारों को भेज दिया कि बशारत दे दें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जीत अता फरमाई है। जोक दर जोक लोग जा रहे हैं, एक एक कमक की शक्ल में लोग पहुँच रहे हैं, मदीने वाले उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। हारिस की माँ उम्मे हारिस भी आने वालों को तक रही हैं, देख रही हैं, कहाँ है मेरा बेटा, अभी तक नहीं आया। आखिर जब एकाध काफिले आ गए, बेटा नज़र नहीं आया, तो पूछ बैठी कि मेरे भाइयों ज़रा बताओगे हारिस कहाँ है। लोगों ने कहा, हारिस की तलाश क्यों है। खातून ने कहा, वो मेरा बेटा है। एक सहाबी ने कहा, उनका तो इंतकाल हो गया, वो तो कत्ल हो गए। जब ये लफ्ज़ सुना तो उस खातून ने सोचा कि अच्छा हुआ अल्लाह ने मुझे शहीद की माँ बना दिया,
लेकिन साहबी ने कहा नहीं, वो शहीद नहीं हुए। उनका माजरा तो ये है कि कुएं के पास जाते हुए अपने ही साथियों में से एक ने उनको मार दिया है, काफिरों ने उनको नहीं मारा है। ये सुनकर के वो रंजीदा हो गई। कहा ठीक है, मैं अल्लाह के रसूल से पूछती हूँ क्या मेरा बेटा शहीद हुआ कि नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो ये खातून अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँची। अल्लाह के रसूल, मेरा अकलौता बेटा था, मैंने बड़ी तमन्नाओं के साथ उसको भेजा था, मैं उसके आने की मुंतज़र थी, लेकिन लोगों ने बताया है कि वो इंतकाल कर गया, उसको अपने ही साथियों ने मार दिया, तो क्या मेरा बेटा शहीद नहीं हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ उम्मे हारिस, तुम क्यों फ़िक्रमंद हो, एक नहीं कई जन्नतें, अल्लाह रब्बुल आलमीन कई बागात उनको नवाजेगा, वो जन्नती हैं, जन्नतुल फिरदौस अल आला में हैं। जब उस खातून ने सुना कि मेरा बेटा शहीद है और वो जन्नती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, तो खुश हो गई, सब्र कर लिया और दुआ की, अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह तूने मुझे शहीद की माँ बना दिया। अकलौता बेटा शहीद होता है लेकिन माँ सब्र करती है। ख़वातीन, ये बहुत बड़ी ख़ूबी है, इसलिए आपको भी चाहिए कि मसाइब, मुश्किलात और परेशानियों में सब्र करें, आपकी ख़ूबी है, अल्लाह ताला आप में ये ख़ूबी पैदा फरमाए। वक्त हो गया है इसलिए इजाज़त चाहता हूँ, अगले एपिसोड में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।